الحمد لله الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كونوا مع الصادقين صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم میرے معزز مسلمان بزرگوں عزیز بھائیوں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے ایک عظیم الشان معجزہ عطا فرمایا تھا اور وہ معجزہ جوامع الکلم مختصر سی بات تھوڑے سے کلمے لیکن بات اور اس جملے میں ایک جہاں سمویا ہوا اس میں ایک سمندر رکھا ہو مفہوم مضامین کے لحاظ سے جملہ مختصر کلمے تھوڑے سے لیکن اس میں جو ہدایت کا پیغام وہ بڑا عظیم و شان تو اسی قسم کا ایک جملہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے جس کا تعلق پوری انسانی زندگی کی کردار کی عمارت سے ہے اگر وہ خوبی نہ رہے تو پوری کردار کی عمارت ناقابل اعتماد ہو جاتی ہے پورا معاشرہ ناقابل اعتماد ہو جاتا ہے ہر شعبہ زندگی اپنی اہمیت اور اپنا اعتماد کھو بیٹھ اس معاشرے اور سوسائٹی میں حقیقت تک رسائی ایک مشکل مرحلہ ہو جاتا ہے کہ سچ کیا ہے حقیقت حال کیا اور وہ کیا خوبی ہے اگر نہ ہو تو انسان کا کردار عیبدار اور اگر وہ خوبی آ جائے تو انسان کا کردار قابل اعتماد آدمی کی شخصیت قابل اعتماد پورا معاشرہ پوری سوسائٹی قابل اعتماد اور وہ خوبی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی سچائی سچ بول سچ بول اور یہ سچائی ایک ایسی خوبی ہے کہ مسلمان تو مسلمان کافر بھی کہتا ہے کہ سچائی ہونی چاہیے جھوٹ سے نفرت مسلمان بھی کافر بھی کرتا ہے بلکہ جو دن رات جھوٹ بول رہا ہوتا ہے اگر اس سے پوچھا جائے کہ جھوٹ کیسی چیز ہے کہتا ہے بری چیز وہ بھی اسے برا سمجھتا ہے پورا انسانی کردار اس سچائی پہ کھڑا ہے اگر نہ رہے اس کی شخصیت ناقابل اعتماد پہلے کہا کرتے تھے جھوٹ کے پیر نہیں ہوتے لیکن اب دور بدل گیا ہے اس جھوٹ نے پر نکال لیا جس نے پورے معاشرے کو اپنے لپیٹ میں لے لیا ہے پہلے کہا کرتے تھے مثل مشہور تھی جھوٹ کے پاؤں نہیں ہوتے اب تو اس نے پر نکال لیا اور پورے معاشرے کو اپنے لپیٹ میں لے لیا ہے اب کسی بھی شعبہ زندگی میں چلے جائیں آپ کے لیے اعتماد کرنا مشکل ہے کیونکہ جھوٹ بہت ہے کہ پتہ نہیں اس نے یہ صحیح لکھا ہے یا غلط لکھا ہے اس کا مشورہ ٹھیک ہے یا غلط ہے اس نے جو میری صحت کے بارے میں رائے دی ہے یا میری تعمیر کے بارے میں رائے دی ہے یا میرے کیس کے بارے میں رائے دی ہے یا میرے لین دین کے معاملے میں اس نے جو رائے دی ہے یہ سچا بھی ہے یا جھوٹا ہے
इसने पूरे माशरे को नाकाबिल एतमाद बना दिया। किस पे एतमाद करें? बुराई भी कह रहा, लेकिन बदकिस्मती से इस बुराई के सामने बंद बांधने के लिए तैयार नहीं, खुद भी इसी में बह रहा। एक तो खुला झूठ होता है, कुछ थोड़ा सा भी शरीफ इंसान हो तो उसे एहसास होता है कि ये झूठ है। लेकिन अब तो हमारे माशरे में झूठ की ऐसी बेशुमार शक्लें हैं कि जैसे नमाजी, बज़ाहिर हाजी, बज़ाहिर दीनदार, बज़ाहिर सच की अहमियत जानने वाला उसे झूठ नहीं समझता, झूठी डिग्री ले रहा, झूठी सर्टिफिकेट बना रहा है, झूठा सर्टिफिकेट, मेडिकल सर्टिफिकेट बना रहा है, झूठी सनद ले रहा है। सोचता ही नहीं कि इस पर मिलने वाली आमदनी, या बदकिस्मती से जो आदमी इसको जारी कर रहा है और इसकी तस्दीक कर रहा है, किसी न अहल को कहां भेज रहा है, किस ओहदे तक उसकी रसाई हो रही है, मुल्क और कौम का कितना बड़ा खसारा हो जाएगा। और फिर अगर उस झूठी तस्दीक के साथ माली मफाद भी वाबस्ता हो जाए तो झूठ भी, खयानत भी, धोखा भी और रिश्वत भी, और रिश्वत भी, पूरा माशरा एक नाकाबिल एतमाद और हर एक दूसरे के लिए धोखा, गलत बयानी। जहरे जहां झूठ होगा वहां बदयानती भी होगी, वहां आहत शिकनी भी होगी, वहां धोखा भी होगा, वहां हक तलफी भी होगी, वहां दूसरों को तकलीफ देना भी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे, अलैकुम बिस्सिद्क, सच बोलो, इसलिए कि ये तुम्हारा किरदार खूबसूरत कर देगा, ये तुम्हारी जिंदगी नेकी पे खड़ा कर देगा, और इस नेकी की जब इस नेकी का अजर जन्नत है। झूठ से बचो, वैयाकुम बल्किस, झूठ से बचना, इसलिए कि ये सारा तुम्हारा किरदार ऐबदार कर देगा, गंदा और नापाक कर देगा, और गंदे किरदार के लिए भी जगह जन्नत में नहीं होती, जहन्नम में होती है। झूठ बोलने वाला बोलते बोलते इतना झूठा झूठ होता है, इतना झूठ बोलता है कि उसका पूरा किरदार बदबूदार हो जाता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे कि जब आदमी झूठ बोलता है, जिस तरह मादी चीजों में, बास चीजों में अल्लाह ने खुशबू रखी है, बास चीजों में बदबू रखी है, ऐसी बास आमाल और बास कलिमात में खुशबू भी होती है, बदबू भी होती है। फरमाया जब आदमी झूठ बोलता है तो अल्लाह के फरिश्तों को ये बदबू महसूस होती है, रहमत का फरिश्ता एक मील इससे दूर हो जाता है, ऐसी बदबू होती है। जैसे इंसान मादी चीजों की बदबू महसूस करता है, खुशबू महसूस करता है, ऐसे आमाल और करीमात के अंदर भी खुशबू और बदबू होती है। जब ये झूठ बोलता है तो रहमत का फरिश्ता मीलों हां इससे दूर हो जाता है। लेकिन जब आदत पड़ जाए झूठ की, पूरा किरदार बदबूदार हो जाता, वो माशरा अजियत नाक हो जाता है, अजियत नाक, तकलीफ दे। किस पे एतमाद कर? बस औकात झूठ का सहारा यूं लिया जाता है, लोग कहते हैं, लोग कहते हैं, यूं लोगों से यूं सुना है। मेरे पास मैसेज आया था, मैंने ये सुना देखा था, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे, कफा बिल मरी कदीबन अन युहदिथा बिकुल्ली मा समिया,
आदमी के झूठ की झूठा होने के लिए इतना ही काफी है कि हर सुनी सुनाई बात आगे फैलाने लगे बगैर सोचे कि जिस शख्स ने ये लिखा है, जिस शख्स ने ये कहा है, जिससे मैंने ये सुना है वो परहेजगार भी है, उसे कोई अल्लाह का खौफ भी है। और फिर यहां संगीनी और बढ़ जाती है जब उस झूठ का ताल्लुक किसी की इज्जत के साथ, किसी की आबरू के साथ, जब उसका ताल्लुक किसी की इज्जत और आबरू के साथ, अब इसने उस पर एतमाद किया, ये सिर्फ झूठ नहीं, ये बोहतान भी है, ये सिर्फ बोहतान नहीं, ये हुकूकुल अदब, हुकूकुल इबाद का बहुत बड़ा जुर्म भी है। तो बुराई कहां से शुरू हुई? झूठा, झूठ की आदत सिरायत कर गया। इसलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे, मुसलमान और झूठ इसमें कोई जोड़ नहीं। इसलिए आप अलैहि सल्लतु वसलाम फरमाया करते थे, झूठ तो निफाक की निशानी है, इसका ईमान और इस मुसलमान से क्या ताल्लुक। आप अलैहि सल्लतु वसलाम फरमाया करते थे, माल से फितरती मोहब्बत की वजह से मुसलमान कुछ बखील भी हो सकता है, फितरती कमजोरी की वजह से बुजदिल भी हो सकता है, लेकिन मुसलमान झूठा नहीं हो सकता। झूठ की आदत मुसलमान में नहीं हो सकती, कोई जोड़ी नहीं है कि मुसलमान हो और ईमान हो और झूठा हो। लेकिन अब तो ये दुनिया में फन बनता जा रहा है कि जो जितना सफाई के साथ किसी को धोखा दे और गलत बयानी से काम ले वही समझदार, वही होशियार, कि झूठ भी बोला, खयानत भी की, निशान भी नहीं छोड़े, बहुत तेज है, बहुत होशियार है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे, मर्दूद है, अल्लाह की रहमत से दूर है। तुम होशियार कहते हो, अकलमंद कहते हो, मर्दूद है, अल्लाह ताला की रहमत से दूर है। बदअहदी है, अहद शिकनी है, खयानत है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे, मुसलमान नहीं झूठा हो सके, इसका कोई जोड़ नहीं है इस्लाम में झूठ का। पर अल्लाह हिफाज़त फरमाए माशरा मुसलमानों का, बाजार मुसलमानों का, और फिर नाकाबिल एतमाद कि किसकी बात, कौन पता नहीं सही कह रहा, कौन खरी चीज बेच रहा है, कौन मिलावट कर रहा है, झूठ फैल जाए तो पूरी तिजारती जिंदगी, पूरे मामलात की जिंदगी, पूरी माशरत की जिंदगी नाकाबिल एतमाद हो जाती है। काफिर, कुफार, वैसे यूं वो कौमों से धोखा, कौमों को धोखा दे और कौमों के साथ बहुत बड़ा बड़ा झूठ बोलते और कौमों के साथ बहुत बड़ा बड़ा फ्रॉड करते, लेकिन अपनी सोसाइटी, अपनी मईशत को कामयाब बनाने के लिए उन्होंने मुसलमानों की ये खूबी ले ली, कम से कम सही तो बेचते हैं, खरा तो बेचते हैं, बताकर तो बेचते हैं, सच तो बेचते हैं, वहां पर अपनी तरक्की के लिए अपनी तिजारत और सनत को अपने आगे बढ़ाने के लिए उस सच्चाई का सहारा लेते हैं, किसी कदर दयानत का सहारा लेते हैं, अगरचे वो कौमों के साथ बड़ा झूठ बोलते हैं, मुल्कों के साथ बददियानती करते हैं, पूरी कौम के साथ वो खयानत करते हैं, लेकिन अपनी माशी जिंदगी को कामयाब करने के लिए वो सच्चाई का सहारा लेते हैं। और कहा मुसलमान जिसके इस्लाम का लाजिमा, जिसका ईमान का हिस्सा सच था, आज वो मुसलमान इस सच्चाई से खाली होता चला जाता है। पहले तो ये बात ही काफी होती थी किरदार के लिए, पहले तो ये बात ही किरदार के लिए काफी होती थी कि मुसलमान है, बस मुसलमान है ना, ये झूठ नहीं बोले, डॉक्टर है, वकील है, ताजिर है, सनतकार है,
साहिब इल्म है, मुसलमान है, झूठ नहीं बोले, इस पे भरोसा करो ये मुसलमान है, इसलिए कि इसके दीन में झूठ नहीं है, इसके रसूल ने बताया है कि मुसलमान झूठ नहीं बोलता। तो मेरे अजीजों, ईमान और इस्लाम के काबिल एतमाद होने के लिए भी सच्चाई जरूरी है। मुनाफिक को मुनाफिक इसलिए कहते हैं कि वो अपने इस्लाम में भी झूठ बोलता है, वो अपने इस्लाम में भी झूठ बोलता है, अंदर कुछ और है, इजहार कुछ और है। तो मुसलमान की इस्लामियत की सच्चाई के लिए भी सच्चाई जरूरी है कि सच है, बोल सच है। तो मेरे अजीजों, सिर्फ इसकी मुजम्मत भी काफी, हम में से हर एक को इस सच्चाई की मशाले जलानी होंगी। वसवसे डालता है ऐसे चांद, अब सच्चाई का दौर गया, अब तो मियां जैसा हो काम निकालो। लेकिन सच ये है, सच बोलने वाले आज भी मरे नहीं है, आज भी अल्लाह ने उन्हें ऐसों को माशरे के अंदर माल के लिहाज से भी, समाज के लिहाज से भी इज्जत बख्शी है। सच्चाई और दयानत से कोई नहीं मरा करता, उसका माल भी बढ़ता है, समाज में माशरे में इज्जत भी बढ़ती है, लेकिन थोड़ी सी हिम्मत और हौसला करना पड़ता है। फिर हिम्मत और हौसला करना पड़ता है कि माशरे को यकीन हो कि ये आदमी झूठ नहीं बोल रही, गलत बयानी से काम नहीं लेता। सुभान अल्लाह, ऐसा शख्स किसी ओहदे और मनसब पे बैठा हो पूरी कौम के लिए रहमत बनता, पूरे माशरे और सोसाइटी के लिए अल्लाह की रहमत होती है। ऐसा कोई ताजर हो, ऐसा कोई सनतकार हो, ऐसा कोई साहबे मनसब हो, वो पूरे माशरे के लिए अल्लाह की रहमत होती है, इनाम होता। और जब मुसलमानों में ये खूबी थी, सुभान अल्लाह, पूरा माशरा एक दूसरे के लिए रहमत, पूरा इस सोसाइटी एक दूसरे के लिए काबिल एतमाद थी। अब तो बस औकात डर लगता है कि मैं इसके हवाले अपनी जिंदगी कर रहा हूं, पता नहीं ये सच भी लिखेगा या नहीं लिखेगा, इसका ये कलम, इसके ये बोल, इससे मेरी जिंदगी के फैसले वाबस्ता हैं, दयानत से भी काम लेगा या नहीं लेगा। खौफनाक सूरत हाल, और अफसोसनाक ये है कि बस औकात हमें इस बुराई का एहसास भी नहीं होता। जब हम अपनी इस्लाह की फिक्र करते हैं, सही राह पे चलना चाहते हैं, तो बहुत सारी गलतियों पे तौबा करते हैं, इस गुनाह पे तौबा नहीं होती। लेकिन इसकी नहुसत मैं अर्ज कर रहा हूं, आमदनी पे पड़ती है। बस औकात आमदनी हराल नहीं रहती भाई, हराम हो जाता है। झूठा सर्टिफिकेट दे दिया छुट्टी लेने के लिए, झूठी डिग्री ले ली उस ओहदे और मनसब के लिए, बददियानती अलग, झूठ अलग, नहक उस जगह पर बैठा है वो अलग, फिर जो उसकी आमदनी आ रही है वो काहे की हलाल हुई, वो हलाल कैसे हुई। तो मेरे अजीज, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे, अलैकुम बिस्सिर्क, ईमान वालो तुम पर सच्चाई लाजिम है, इसलिए कि तुम्हें ये सच्ची, ये सच्चाई तुम्हें नेक किरदार पे खड़ा कर देगी, नेकियों की जिंदगी पे खड़ी कर देगी, और फिर ये नेकी की जिंदगियां तुम्हें हमेशा के लिए कामयाब बना दे, जन्नत पहुंचा दे। वैयाकुम वल किज, झूठ से बचो, इसलिए कि झूठ जहां अपनी जात में बहुत बड़ी खसलत है, लेकिन साथ साथ ये बुराइयों के मजमुआ भी है, ये आदमी के पूरे किरदार को ऐबदार कर देता, इसकी पूरी जिंदगी बुराइयों पे खड़ो। हर चोर, हर डाकू, हर बददियानत, चाहे वो बददियानती कौम से करे या मुल्क से करे, पूरी सोसाइटी से करे, आगाज कहां से होता है, जब छोटे छोटा झूठ बोलता है।
जब छोटी छोटी अपने दायरा जिंदगी में गलत बयानी से काम लेता है, उसे जुर्रत मिलती है, हौसला मिलता है और पूरी कौम से बसौका झूठ बोलता है तो पूरा किरदार बर्बाद हो जाता है। तो मेरे अजीजों, हम भी अजम करें, हम भी हौसला करें कि अल्लाह ने जो हमें दायरा जिंदगी दी है सच्चाई से काम लेंगे और सच्चाई के इस मशाल को जलाएंगे और बेहतरीन नमूना बनेंगे, चाहे हम किसी ओहदे पे हैं, चाहे तिजारत में हैं, चाहे हम मुलाजिम हैं, चाहे हम किसी ओहदे के जिम्मेदार हैं, हम दयानत और सच्चाई से काम लेंगे और दूसरों के लिए एक बेहतरीन मशाले राह और नमूना पेश करेंगे। अल्लाह हम सबको इसकी हिम्मत और तौफीक नसीब फरमाए। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।